एक गांव के पास एक बड़ा हरा भरा पेड़ था। उस पेड़ पर एक नीली चिड़िया रहती थी, जिसका नाम था नीला। नीला बहुत खुश मिजाज थी। लेकिन एक दिन गांव में भयंकर गर्मी पड़ने लगी और चारों तरफ पानी की कमी हो गई। नीला रोज उड़कर पानी खोजने जाती, लेकिन उसे कहीं भी साफ पानी नहीं मिलता। एक दिन उसने देखा कि दूर पहाड़ पर काले बादल जमा हो रहे हैं। वह खुशी खुशी वहां गई और बादलों से बोली, कृपया नीचे आओ, हमें पानी दो। बादलों ने हंसकर कहा, हम नीचे तभी आएंगे अगर तुम हमें एक गाना सुनाओ। नीला ने अपनी मधुर आवाज में बारिश का गीत गाना शुरू किया। उसकी आवाज इतनी प्यारी थी कि बादल पिघल गए और बरसने लगे। गांव में फिर से हरियाली छा गई और सबने नीला का धन्यवाद किया।